अस्सलाम वालेकुम वीवर। आज हमारे पास एक कस्टमर सेल लेके आया आईफोन 8। इसका जो इशू था स्पीकर साफ़ करना था। उसने कहा किसी कारीगर को कहा मैंने स्पीकर साफ़ कर दो, तो उसने उसके अंदर सुई मारी और जो है ना माइक वाली जगह पे सुई मारी, माइक काम करना छोड़ गया। तो स्पीकर साफ़ करने के लिए उसने दिया और उसने माइक ख़राब कर दिया। ये देखो, हेलो हेलो कुछ भी नहीं आ रहा। तो ऐसे ऐसे कारीगर भी पड़े हैं मार्केट में। अब इसका ये है, माइक तो चेंज होता नहीं है, इसका ख़राब ही हो जाते हैं। इसकी मुकम्मल स्ट्रिप चेंज होगी। मेरे पास एक डेड बोर्ड पड़ा था, डेड सेट आईफोन 8 का, तो इसकी जेन्युइन स्ट्रिप इसमें लगा देता हूँ आईफोन में। ये चेक करते हैं लगा के क्या बनता है। अच्छा, तो